दोस्तों कैसे इस आदमी को घर के नीचे से अजीब आवाज आ रही थी, लेकिन तभी खोदने पर कुछ ऐसा मिला जिसे देखकर आदमी के होश उड़ गए। जब लॉटन इंग्लैंड में रहने वाले साइमन ने नया घर खरीदा, उसके बाद उन्होंने अपना सामान नए घर में शिफ्ट किया और उसी रात जब साइमन अपने घर में पहली रात गुजार रहे थे, तभी उन्हें कुछ अजीब तरह की आवाजें सुनाई देने लगी जो ऐसे लग रही थी जैसे कोई मेटल घिस रहा हो। जिसके बाद साइमन ने बाहर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। उसके बाद अगली सुबह जब साइमन ऑफिस जाने के लिए अपनी गाड़ी का बैक गियर लगा रहे थे तो वो काम नहीं किया। ऐसा लग रहा था कि उनकी गाड़ी को पकड़ रखा है। लेकिन तभी साइमन ने गाड़ी के नीचे देखा तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि गाड़ी के नीचे पत्थर अपने आप उखड़ चुके थे और मिट्टी अंदर धंसती जा रही थी। जिसके बाद साइमन वहाँ खोदने लगे, जहाँ उन्हें इस घर का इतना पता था कि इसमें 1970 में एक बुजुर्ग कपल रहता था। उसके बाद साइमन के पापा भी वहाँ हैं। तो फिर और खोदने पर उन्हें एक दरवाजा मिला जो कि तहखाने का दरवाजा था, जिसे खोलने पर उन्हें एक सीढ़ी दिखी और फिर वे उससे नीचे गए, जहाँ साइमन को 2 कमरे दिखे जिनमें उन्हें इतिहास से जुड़ी चीजें मिली। सबसे पहले उन्हें एक अखबार मिला जो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय का था और इसके साथ ही उन्हें उस समय के बर्तन भी मिले। और हाँ, इस शेल्टर को उस समय भारी बमबारी से बचने के लिए बनाया गया था।